लोग बहुत लोग आते हैं ज़्यादा। हाँ हाँ, इस समय ये पानी जब ज़्यादा का किस समय होता है? बारिश का टाइम, बारिश के समय, मतलब कौन सा महीने में? जुलाई होगा, सितंबर अक्टूबर। अच्छा, तो ऊपर जा सकते हैं ना? हाँ, बना हुआ है ब्रिज यहाँ से। कौन सा नदी है ये? मुसाला नदी, मुसाला। हाँ, और ये जगह का नाम? गुंडिचाघागी। हाँ, और इस गिरे के नीचे। हाँ, ये भी वो तो बैतरणी में मिला हुआ है। ये भी बैतरणी में मिलता है। हाँ। अच्छा, वो वाला भी बैतरणी। अच्छा, पानी इधर था, वो मुसाला। हाँ। वर्षा के समय इसका नज़ारा बहुत अच्छा लगता है। चेन्नई जाने वाला जो रूट है, रेलवे का ट्रैक है, वहाँ पे आएंगे तो जाजपुर रोड है, जाजपुर केओंझर रोड है, वहाँ उतरेंगे। वहाँ से बस पकड़ के आएंगे घटगांव। घटगांव से 8 किलोमीटर दूर है। इसका नाम है गुंडिचाघागी वाटरफॉल है। मुसल नदी का एक छोटा वाटरफॉल है। अच्छा देखने के लिए वो जंगल का ब्यूटी और वाटर का ब्यूटी ये सब देखेंगे। और घटगांव का तारिणी मंदिर वहाँ के लिए दर्शन करेंगे। कलकत्ता से आता है ये सब माल, इसलिए स्टॉल का नाम कलकत्ता लिख दिया। लेकिन ये जो लोग बेचते हैं ये कहाँ के हैं? लोकल है, ये बाहर से आते हैं? अच्छा, 7 किलोमीटर का। आप लोग लोकल है, यहीं के रहने वाले? अच्छा, लेकिन नाम कलकत्ता लिख दिया। कलकत्ता है।
कैसा होता है? कौन से महीने से ज़्यादा भीड़ होता है? हाँ, नया साल में ज़्यादा भीड़ होता है। और आप कितने साल से दुकान दे रहे हैं? 5 साल से दुकान दे रहे हैं। इतनी बढ़िया होता है। बहुत सारे टूरिस्ट आते हैं।